بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لائق التكريم سامعين مكرم اللہ عز الجلال جو ہم سب کے خالق و مالک ہیں اور رازق ہیں وہ اکیلی ذات قادر مطلق ہے وہ جس کو چاہے چن لے جس کو چاہے مقام و مرتبہ عطا کر دے اس سے کوئی پوچھنے والا نہیں کیونکہ فیصلے اسی کے ہی نافذ ہوتے ہیں وہ چاہے تو کسی جگہ کو فضیلت دے دے جیسا کہ بیت اللہ کو فضیلت دی 55 سال آپ نمازیں یہاں پڑھتے ہیں باجماعت کے ساتھ اس کے مقابلے میں ایک نماز بیت اللہ میں پڑھی جائے تو ان 55 سال کی نمازوں سے وہ نماز افضل ہے وہ چاہے تو کسی وقت کو فضیلت دے دے 83 سال 4 مہینے کوئی شخص عبادت میں لگا رہے لیکن لیلۃ القدر کی رات عبادت میں گزارنے والا اس قدر اللہ کے ہاں پیارا ہے کہ اسے 83 سال 4 ماہ کی عبادت سے افضل عبادت کا اجر نصیب ہوتا ہے وہ چاہے تو کسی عمل کو فضیلت دے دے وہ عمل چھوٹا ہو یا بڑا گنتی کے 3 سے 4 سیکنڈ میں ادا ہونے والا کلمہ الحمدللہ اللہ کے ہاں کتنا مقام رکھتا ہے میں اور آپ ساری زندگی سجدے میں پڑے رہیں تو کتنی نیکیاں بنے گی لیکن اللہ تعالیٰ کو الحمدللہ کا کلمہ کتنا پیارا ہے کہ قیامت کے دن جو میزان قائم کیا جائے گا اس کے 2 پلڑے ہوں گے لَوْوُضِعَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ فِي كِفَّةِ لَوَسِعَتْهُنْ اگر دونوں پلڑوں میں سے صرف 1 پلڑے میں 7 آسمان 7 زمینیں 14 کے 14 طبق رکھ دیے جائیں تو وہ پلڑا پھر بھی بھرے گا نہیں اتنا بڑا ترازو لیکن انسان خوش ہو کے یہ کہہ دے الحمدللہ اللہ تیری ہی تعریفیں ہیں تو قیامت کا دن ہوگا اس ترازو کے 2 پلڑے لبا لب نیکیوں سے بھر جائیں وہ چاہے تو کسی ہستی کو فضیلت دے دے جیسا کہ انبیاء کی ہستیاں ہیں بات سمجھانے کے لیے ایک مثال پیش کروں گا دنیا جہان کے 1 خرب جو ہے وہ
متقی اکٹھے ہو جائیں تو کسی ایک تبع تابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. ویسے تو اتنے نہیں ہوں گے تبع تابعین، لیکن اگر ایک خرب تبع تابعی جمع ہو جائیں تو ایک تابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. ویسے تو شاید تعداد اتنی نہیں ہے، اگر ایک خرب تابعی مل جائیں تو ایک صحابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. صحابہ کی تعداد تو اتنی نہیں تھی، اگر ایک خرب صحابی مل جائے تو نبوت کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا. یہ اللہ کا استعفیٰ ہے، یہ اللہ کا چناؤ ہے، یہ اس کے فیصلے ہیں. جس کو جو مقام دے دے، دنیا کی کوئی طاقت پوچھنے کا حق نہیں رکھتی. اللہ تعالیٰ نے جس طرح انبیاء کو چنا ہے، جس طرح اللہ ذو جلال نے رسولوں کو چنا ہے، اس طرح اتقیاء اور اولیاء کو بھی اللہ چنتے ہیں. ولایت یہ ہر ایک کے نصیبے میں نہیں ہوتی. اللہ کا ولی ہونا یہ کوئی معمولی مقام نہیں ہے. اللہ ذو جلال اپنی محبت کسے عطا کرتے ہیں یہ اسی کا ہی فیصلہ ہے. کب عطا کرتے ہیں، کس وجہ سے عطا کرتے ہیں، یہ وہی جانتا ہے. ہاں کچھ ایسے اعمال ہیں جن کو اختیار کرنے سے انسان ولایت حاصل بھی کر سکتا ہے، لیکن اعمال بجا لانے کے باوجود یہ بات سمجھنے والی ہے، اللہ کی توفیق جب تک نہ ہو انسان نماز پڑھنے کے بھی قابل نہیں ہوتا. اور ایک بات یاد رکھنے والی ہے، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سمجھایا کہ لَن يَدْخُلَ أَحَدُكُمُ الْجَنَّةَ بِعَمَلِ، دنیا کا کوئی بھی فرد عمل کی وجہ سے جنت نہیں جائے گا. صحابہ نے سوال کر دیا، وَلَا أَنْتَ يَا رَسُولَ اللَّهِ، اللہ کے محبوب آپ بھی؟ فرمایا، وَلَا أَنَا إِلَّا أَن يَتَغَمَّدَنِ اللَّهُ بِرَحْمَتِهِ، میں بھی اپنے عمل کی وجہ سے نہیں، اللہ کی رحمت کے ساتھ ہی جاؤں. اللہ کے رسول نے آخرت کا ایک نچوڑ پیش کیا ہے. اور میں یہ کہنا چاہوں گا، جس طرح آخرت کے اندر عمل کی وجہ سے جنت نہیں ملے گی، اللہ کی رحمت سے جنت ملے گی، اس طرح زندگی کی آخری رمق اور آخری سانس تک انسان کی کوئی قابلیت، کوئی صلاحیت، کوئی قوت انسان کے کام نہیں آ سکتی جب تک اللہ کی رحمت شامل حال. اللہ کی رحمت یہ وہ انعام ہے جس سے انسان کی دنیا بھی خوبصورت ہوتی ہے اور آخرت میں بھی جنت کا وارث بنے گا. اللہ کی رحمت کو حاصل کرنے والوں کی ایک لسٹ ہے، ان میں سے ایک وہ ہستی ہے جس کو ولی کے نام سے یاد کرتے ہیں. یہ فلاں اللہ کا ولی ہے، یہ فلاں کو اللہ کی محبت حاصل ہے. آج کی اس مبارک مجلس میں میں صرف تین باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا، اور ان باتوں کا محور یہی ہوگا، ولی کس کو کہتے ہیں.
ولی کی نشانیاں کیا ہیں، ہم کیسے پہچان سکتے ہیں کہ فلاں اللہ کا ولی ہے؟ عربی زبان میں ولی کا معنی یہ ہے محبت کرنے والا، ولی کا معنی ہے تابعداری کرنے والا، ولی کا معنی ہے فرما برداری کرنے والا، نگہبانی کرنے والا، اور بھی معنی ہے۔ جس کے دل میں خالص اللہ کی محبت ہو اور وہ ہر وقت اللہ اور اس کے رسول کی تابعداری کو ہی اپنا شرف سمجھتا ہو، اور اللہ ذوالجلال کے احکامات کی نگہبانی کرنا اپنی زندگی کا مشن سمجھتا ہو، اس کو ولی کہتے ہیں۔ علماء امت نے اس بات کو بھی پیش کیا ہے، امام ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ ولی کی تعریف کرتے ہوئے فرماتے ہیں، والمراد بولی اللہ العالم باللہ المواظب على طاعته المخلص عبادته۔ ولی کی تین نشانیاں ہیں، العالم باللہ، اسے اللہ عز و جلال کی سچی معرفت ہوتی ہے، اللہ کی معرفت کے بعد المواظب على طاعتی، اللہ کی عبادت اور اطاعت میں اس قدر مضبوط اور پختہ ہوتا ہے کہ اس میں کبھی کمی نہیں آنے دیتا، المخلص عبادتی، اس کی عبادت کا ایک ایک زاویہ، ایک ایک رویہ اخلاص سے لبریز ہوتا ہے، تو گویا اللہ کی معرفت حاصل کرنے والا، انتہا درجے کا مخلص، اور عبادات کا انتہا درجے کا پابند انسان، اس کو ولی کہتے ہیں۔ اللہ کی معرفت سے کیا مراد ہے؟ جس شخص کو یہی پتہ نہیں کہ میرا مالک اور خالق اور رازق ہے کون، وہ ولی کیسے ہو سکتا؟ اللہ کی معرفت یا تو قرآن سے ملتی ہے یا اللہ کے رسول کے فرمان سے ملتی ہے۔ جس کو قرآن پڑھنا نہ آتا ہو، جس کو احادیث سے کوئی تعلق نہ ہو، بھلا وہ بھی ولی ہو سکتا ہے؟ جس شخص کو اس بات کا بھی اندازہ نہیں ہے کہ میرا مالک اور میرا خالق کہاں ہے، وہ قرآن پڑھے تو اس کو پتا چلے الرحمن علی العرش استوى، اللہ تو عرش پر مستوی ہے، بلند ہے، قائم ہے۔ جس کی زبانی یہ بولتی ہو کہ اللہ ذوالجلال کے بارے میں، وہ ایسے الفاظ بولنے سے بھی نہ شرماتا ہو کہ اللہ تعالیٰ تو ہر چیز میں ہے، یہ انسان ولی کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کی معرفت، اس کی صفات کی معرفت، جس نے قرآن کو سمجھا ہے، جس نے اللہ کے رسول کے فرامین کو سمجھا ہے، وہی جانتا ہے۔ اور یہ یاد رکھنے والی بات ہے، سب سے زیادہ متقی اور خشیت والا وہ انسان ہے جو اللہ کی صفات کو صحیح طریقے سے جانتا ہے۔ جو اللہ کی صفات کو نہیں جانتا، اس کے اندر وہ تقویٰ اور خشیت پیدا ہی نہیں ہو سکتا۔ المواظب على طاعتی، ولی وہ ہوتا ہے
جو اللہ کی اطاعت میں کبھی کمی آنے نہیں دیتا. المخلص فی عبادتی, یہ نہیں ہے کہ دو نمازیں تو اس نے جماعت کے ساتھ پڑھ لیں, دو تین نام بھی پڑھی تو خیر ہے, یہ ولی نہیں ہو سکتا. لیکن حیرانگی کی بات ہے, آج لوگ ولی اس کو کہتے ہیں جو نماز پڑھتا ہی نہیں, اور کہتے ہیں اصل میں یہ فنا فی اللہ ہو گیا ہے, اب اسے نماز کی ضرورت نہیں رہی. کس قدر یہ انسان مسکین اپنی جان پہ ظلم کرتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے, جس کے نتیجے میں کل قیامت کو اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. اللہ ہر ایک کو محفوظ فرمائے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہا کرتے تھے, الولاية هي الإيمان والتقوى المتضمنة للتقرب بالفرائض والنوافل. کسی نے ولی دیکھنا ہو تو وہ ہے جس کو اللہ نے تین صلاحیتوں سے نوازا ہے. پہلی صلاحیت, اس کے پاس ایمان ایسا ہے دنیا جہان کا مال و دولت اسے پیش ہو جائے, اس کے ایمان میں کبھی بھی لغزش نہیں آتی. دوسری صلاحیت اس کے اندر ایسی ہے, کچھ بھی ہو جائے وہ اپنے تقوی کے اوپر کوئی حرف نہیں آنے دیتا. تیسری علامت, وہ صرف فرائض کا پابند نہیں ہوتا, اس کے اندر عجیب سی تڑپ ہوتی ہے, شوق اور ذوق ہوتا ہے کہ میں نوافل پڑھوں. اس لیے سلف صالحین میں سے ایک شخص بیان کرتا ہے کہ ایک شخص بڑا پریشان تھا کہ پتہ نہیں کیا میرے ساتھ کل قیامت کو ہوگا. اس نے ایک آدمی نے دو ہی باتیں پوچھی, اچھا ایک بات بتاؤ, جب کبھی کوئی غلطی کوتاہی ہو جائے تو اللہ سے معافی مانگتے ہو؟ کہتے فوراً مانگتا. کہا جب کبھی اکیلے ہوتے ہو تو اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہو جب کوئی نہ دیکھ رہا ہو؟ اس نے کہا بلا شبہ. کہا جس کو یہ دو صلاحیتیں مل جائیں نا, اللہ اسے نہ دنیا میں ضائع ہونے دیتا نہ قیامت کو ضائع کرے. اور یہ راز ہے, اللہ نے کچھ نمازیں دن میں رکھی ہیں, کچھ رات میں رکھی. آپ جتنا بھی تقوی اختیار کرنا چاہیں, زور عصر کی نماز میں لوگ کھڑے ہیں کیسے روئیں گے؟ اللہ نے اس لیے تین نمازیں کچھ اندھیرے میں رکھی ہیں کہ اگر آپ کو منہ بگڑنے کا خطرہ ہے زور عصر میں, اب کوئی نہیں دیکھ رہا, جتنا تیرا منہ بگڑے گا اتنا ہی میرے بندے تم مجھے پیارے لگو گے. کبھی دیکھا چھوٹا بچہ جب ماں باپ کے سامنے اپنے ہونٹوں کو تھوڑا سا جھکا لیتا ہے تو ماں باپ کی محبت کیسے جوش مارتی؟ اللہ عز و جلال نے اس میں راز رکھا ہے. اور شاید کہ آپ نے یہ حدیث پہلے بھی سنی ہوئی ہو, صلاۃ الرجل حیث لا یراہ الناس تعدل خمسا وعشرین صلاۃ حیث یراہ الناس. آپ ایک نماز کسی ایسی جگہ پڑھتے ہیں کہ کوئی نہیں دیکھ رہا, یہ ان 25 نمازوں کے برابر ہے جو آپ لوگوں کے سامنے 25 نمازیں پڑھتے ہیں. جتنی خفیہ چیز ہوتی ہے اتنی اللہ کے ہاں زیادہ طاقتور ہوتی ہے, اتنی اللہ کے ہاں زیادہ پیاری ہوتی ہے. اور بڑا سادہ سا اصول ہے, لوگوں کے ہاں ریلائبل وہ چیز ہوتی ہے جس کا کوئی گواہ ہو. اللہ کے ہاں سب سے ریلائبل چیز وہ ہے جس کا صرف اللہ ہی گواہ ہو, کوئی اور گواہ نہ ہو. یہ ولایت کا راز ہے. ولی کو اس سے کوئی غرض نہیں ہوتی
कि उसे कोई जानता या नहीं जानता। वली को इससे भी कोई गरज नहीं होती उसका कोई नाम लेता है या नहीं लेता। उसकी गर्ज ये होती है मैं अल्लाह का प्यारा हूं कि नहीं हूं, मेरे मालिक जो है उसने जो जिम्मेदारी मुझे दी है वो मैं सही निभा रहा हूं कि नहीं निभा रहा। लैस الخمول بعار على امر ان ذي جلال فليلة القدر تخفى فتلك خير الليالي। कुछ लोग समझते हैं शायद कि हमारा नाम नहीं होगा तो क्या फायदा होगा, गुमनाम होना ये ऐब नहीं है और वलियों को ये ऐब कभी नहीं महसूस हो, क्योंकि वो समझते हैं कि लैलतुल कदर के बारे में कोई भी नहीं जानता लेकिन पूरे साल क्या 83 साल 4 महीनों से वो अफजल रात है लेकिन पता किसी को नहीं है वो कौन सी रात है। कोई भी दानिशमंद बादाम के छिलके नहीं खाता, उसको तोड़ के कोई चीज निकालनी पड़ती है वो तो नजर नहीं आती जिसकी असल कीमत है। हाँ छिलकों से भी कोई काम तो ले लेते हैं लोग लेकिन असल कीमत किस चीज की है, उन छिलकों की है उसके अंदर जो चीज छुपी हुई है। मत सोचिए कि अगर लोग मुझे जानेंगे नहीं तो मेरी कीमत नहीं होगी, तुम्हारी कीमत का वजन जो किया है वो हदीस ने किया है इन अल्लाह युहिब्बुल अब्द तकीयल गनीयल खफी। अल्लाह का पसंदीदा अल्लाह का प्यारा वो इंसान है अत्तकी, ऐसा इंसान जो मुत्तकी है। अलगनी लोगों से मुस्तगनी उसे परवाह ही कोई नहीं है, और मुखलिस की निशानी भी यही है अल्लज़ी ला युतालिब वला युआतिब। ये दो लफ्ज़ अगर याद हो जाएं तो बेड़ा पार हो सकता है। अल्लज़ी ला युतालिब मुखलिस मुतालबे नहीं किया करता, वला युआतिब कोई उसके हक में कोई बात सही तरीके से बजा नहीं लाता वो उस पर गुस्सा भी नहीं करता, तो फिर क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। ला युतालिब वला युआतिब إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي। उसकी निशानी तीसरी ये है जो अल्लाह का महबूब होता है अलखफी लोग उसे नहीं जानते, वो ये पसंद ही नहीं करता कि लोगों को इस बात का इल्म हो। ये तो हम है ना कमजोर लोग, टके की नेकी करें तो उसको रुपए की बना के शोहरत चाहने वाले कभी वली नहीं बनते होते। अल मुखलिस यक्तुम हसनाती ही कमा यक्तुम सैयाती। मुखलिस जिस तरह अपनी बुराइयों को छुपाता है वो अपनी नेकियों को भी छुपाता है। आज सबसे बड़ा फितना यही बन गया है जिसको समझने के लिए लोग तैयार नहीं है। इस कदर ये फितना सिरायत कर गया है कि आज इश्तिहार भी छपता है तो वहां जिस आलिम ने आना उसकी पिक्चर लगाई जाती है। ये कौम किधर चल पड़ी है, इस कौम को क्या हो गया है, ये कहां से किताबें पढ़ते हैं लोग, ये कौन से रवैये हैं इल्मी जिसकी तरफ चल पड़े। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने तो ऐसी खूबसूरत तरबियत की, फिर सहाबा ने ऐसी कमाल की तरबियत की, फिर ताबेईन ने ऐसी अजमतों की राहें उनको बयान की तबे ताबेईन को कि यकीन मानिए जब कोई सफा एक पढ़ लेते हैं उन लोगों का तो हैरान हो जाते हैं इतनी कमाल की उनकी तरबियत। यानी एक छोटी सी बात है, मैदान जंग में सारी बब्बर शेर अपने आप को साबित करते हैं, रूमियों के साथ जिहाद हुआ
एक मुसलमान और एक रूमी आपस में, उस वक़्त पहले जंग ऐसी होती थी, एक उधर से बहादुर आता एक उधर से आता, मुसलमान शहीद हो गया, दूसरा मुसलमान आया वो भी शहीद हो गया। अचानक से एक शख्स आया जिसका चेहरा लपेटा हुआ था। रूमियों ने भी सोचा ये कहीं फरिश्ता ना हो जिसका चेहरा लपेटा हुआ। जाते ही आनन फानन उसने रूमी के टुकड़े कर दिए, उन पर भी दहशत फैल गई। मुसलमान भी सोचने लगे वाकई फरिश्ता ना हो, पता तो करें कौन है। दौड़ के अमर गया, इधर देख कौन है, इधर देख, पहचान के कहता ओह ये तो अब्दुल्लाह इब्नुल मुबारक हैं। होना तो चाहिए था ना कि वो चेहरा खोल के कहता जरा अच्छी तरह देख लो मैं हूं जिसने टुकड़े किए हैं। अब्दुल्लाह इब्नुल मुबारक रोने लग गए, कहते अमर मुझे यकीन नहीं था कि जलील करने वालों में तुम निकलोगे, तुमने मेरा नाम क्यों लिया। ये अब्दुल्लाह बिन मुबारक है। जब एक शहर में आए, किस्सा मैंने पहले भी सुनाया था, पूछा फलां शख्स किधर है, कहते हैं वो शागिर्द था उन, कहते हैं जेल में, कहते जेल में वो कैसे, तो बस कर्ज चढ़ गया था तो उन्होंने जेल करवा दी, कहते कैसे बाहर आ सकता है, कि आज कर्ज उतारे आज आ जाएगा। उस्ताद अपने शागिर्द के पैसे दे रहा है, कहता ये पैसे ले लो लेकिन बताना नहीं है कि किसने दिए, हमने तो वो नहाने के लिए साबुन की एक चक्की किसी को देनी हो ना तो जब तक दो चार सेल्फियां ना ले लें तो वो भी नहीं देते। और हैरानगी की बात है कि आज गटर का इफ्तिताह भी कोई करता है तो उसको ये भी समझ नहीं आती करम अल्लाह वजूहकुम, अल्लाह आप सब की हिफाजत, उसकी भी पिक्चर उतारता है। वो शख्स बाहर आया, लोगों ने कहा जानते हो अब्दुल्लाह बिन मुबारक आए थे यहां, कहते है कहां है वो, कहा वो अगले शहर चले गए। वहां गया उस्ताद को मिला, कहते हैं कहां थे आप, कहा मैं जेल में था। कैसे बाहर आए, कहते हैं किसी अल्लाह के बंदे ने मेरा कर्ज उतार दिया तो मैं आ गया। कहते हैं सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा कर जिसने अपने बंदों को तौफीक दी और तेरा कर्ज उतारा, फिर उस बंदे की भी बख्शिश की दुआ करना, बताया नहीं है। उस बंदे ने जब अब्दुल्लाह इब्न मुबारक दुनिया से चले गए कहा जानते हो वो किसने पैसे दिए थे, वो तेरे उस्ताद अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने पैसे दिए थे। आज हम कहां खड़े हैं। अली इब्न हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन जब उनको गुसल दे रहे थे तो उनके कंधे पे निशान, कहा क्या हुआ इनके जिस्म पे निशान है, इनकी कभी लड़ाई नहीं हुई, इस कदर नेक इंसान। पता उस वक्त चला जब 3 से 4 दिन गुजरने के बाद वो यतीम और मिस्कीन भूखे बैठे थे जिन घरों को ये खाना रात तारीकी में पहुंचाया करते थे, जब उनके पास खाने को कुछ ना हुआ जब वो बाहर निकले तब समझ में आई ये वो वजन उठा उठा के निशान बने हैं। और आज इस इखलास को पारा पारा करने के लिए कभी सच्ची बात है इस कदर परेशानी होती है। बैतुल्लाह में खड़े देखिए उससे बड़ी जगह कोई नहीं है, मोमिन के लिए तो बैतुल्लाह से बढ़ के जगह ही कोई नहीं। वहां भी एक बंदे को कहेंगे जरा जरा मेरा मोबाइल लीजिएगा, हाथ करेगा छूट, दुआ नहीं कर रहा, सिर्फ पिक्चर बनवाने के लिए हाथ उठाएगा। आप कह सकते हैं क्योंकि बैतुल्लाह में 1 लाख नमाज का सवाब है ना, तो वहां झूठ बोलने वाला भी अकबर कज़्ज़ाब फिल आलम इस्लामी, दुनिया का सबसे बड़ा झूठा है जो इस तरह करके आता। विलायत इसको नहीं कहते, विलायत के लिए इंतहा दर्जे का इखलास चाहिए, विलायत के लिए इबादात की पाबंदी चाहिए, तभी तक्वा आता है। अल्लाह जुल जलाल
ये बातें हमें समझ के अमल की तौफीक अता फरमा। इमाम सियूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, अल वली वल आरिफ बिल्लाह, जिसको अल्लाह की मारिफत गई वो वली बन गया। शेख इब्न बाज़ रहिमहुल्लाह रहमतन वासिया कहा करते थे, मन कान मुमिनन तकियन कान लिल्लाह वलियन वमन लम यकुन कذلك فليس بولي الله وإن كان معه بعض الإيمان والتقوى كان فيه شيء من الولاية। कुरान ने कितना आसान रास्ता दिया है, इसको लघु समझ लें तो विलायत के रास्ते पे चल निकलें, ईमान को मजबूत करें, तकवा इख्तियार करें तो ये विलायत के सफ़र को जारी रख सकते हैं और ये इनाम अल्लाह इन्हें भी अता कर सकते हैं। आज की मजलिस का जो दूसरा नुक्ता है वली की तारीफ के बाद, मेरी ख्वाहिश है कि हम मिलके एक दूसरे से शेयर करें। कुछ वक्त देंगे आप, थकेंगे तो नहीं इंशाल्लाह। मुआशरा किसको वली कहता है और शरीयत किसको वली कहती है, मैं इसका मुवाजना भी साथ साथ करना चाहता हूं और साथ साथ दलाइल से यह साबित करना चाहता हूं कि वली किसको कहते हैं। वली की पहली निशानी यह है कि उसके अंदर जहां ईमान मजबूत होता है वहां उसके अंदर तकवा होता है। इसकी दलील कुरान मजीद में मौजूद है, अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वली जो अल्लाह ताला के होते हैं उन पे कोई खौफ नहीं होता, वला हुम यहज़नून, ना कभी गम उन पे गालिब आया है, न दुनिया में न आखिरत में। सलफ सालिहीन में से एक शख्स खोपड़ियों के दरमियान सोया हुआ है, घोड़े को बांध के, जंग का माहौल था, लोग आके कहते हैं उठा के, तुम्हें खौफ नहीं आता, वो इंसानों की खोपड़ियां पड़ी हुई हैं और तुम यहां सोए हुए हो, तो उठ के क्या कहता है, मुझे शर्म आती है अगर मेरे रब को पता चल गया कि मेरे अलावा किसी और से डरता है तो मैं किस मुंह से अल्लाह को मिलूंगा। इतना कह के फिर सो गया, खौफ नहीं होता उसे। और अल्लाह ताला का ये वादा है, जो अल्लाह का खौफ दिल में ले आता है, खालिक का मखलूक का खौफ उस दिल से फिर निकल जाता है। लेकिन है कौन अल्लाह के वली, الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا। जो ईमान में मजबूत होते हैं और तकवे वाले होते हैं उनको हर सू खुशखबरियां ही मिलती हैं, दुनिया में भी और आखिरत में भी। खुशखबरी क्या है, इससे बड़ी खुशखबरी क्या है कि पांच वक्त की नमाज को पाबंदी से पढ़ने के लिए अल्लाह उन्हें अपने सामने खड़ा कर लेता है। तो कितने बदनसीब हैं, वो खड़े ही नहीं होते। ये ना कहें कि हम नमाज नहीं पढ़ने गए, इस काबिल नहीं अल्लाह समझते कि तुम अल्लाह के सामने खड़े हो जाओ। इसलिए बज़ार की रिवायत को सामने रखते हुए उलमा ने एक बात लिखी है और बड़ी कीमती बात है, फजर की नमाज जिसे पसंद आ जाए और खुशी से फजर की नमाज जो पढ़ने आता है ये ईमानी तौर पे कभी कमज़ोर नहीं होगा,
اور جو عشاء اور فجر کی نماز پر جس کا سر بوجھل ہو جاتا ہے منافقوں کی نشانی یہ بیان کی گئی ہے، الذین تثاقلت رؤوسهم عن الصلاة، جن کے سر بوجھل ہو جاتے ہیں نماز کے لیے، یہ منافقوں کی نشانی ہے۔ اور آپ کے علم میں ہے، اگر نہیں تو میں دعا کرتا ہوں اللہ میرے اور آپ کے علم میں بھی یہ لے آئے، جو لذت سحری کی نماز میں اور فجر کی نماز میں ہے وہ دن کے کسی نماز میں نہیں ہے۔ خالی اس ذہن انسان ہوتا ہے، روح بھی تازہ ہوتی ہے، جی نہیں چاہتا کہ انسان جو ہے وہ سجدے کو چھوڑ دے، جی نہیں چاہتا کہ وہ قرآن کی تلاوت کو چھوڑ دے۔ اللہ نے اس خاص وقت میں لذت ہی بڑی عجیب رکھی، اللہ اس سے آشنا کر دے ہمیں اور پھر ہمیں توفیق بھی عطا کر دے۔ اب قرآن کی اس آیت کو پھر سنیے، آمنوا وکانوا یتقون، برا ہو اس جہالت کا، قرآن کہتا ہے یتقون متقی ولی ہوتے ہیں، یہ نہیں کہا الذین یتجردون، آج اس کے جسم پہ کوئی لباس نہ ہو کہتے ہیں یہ پہنچی سرکار ہے، کبھی یہ بھی ولی ہو سکتا ہے۔ نبی موسیٰ کی حالت دیکھیے، کان موسیٰ رجلا حییا ستیرا لا یرا من جلده شیء، انبیاء کے وارث ایسے ہوتے ہیں، نبی موسیٰ اللہ کے پیارے نبی ہیں، ان کے جسم کا کوئی حصہ نظر نہیں آتا تھا، اس قدر با حیات ہے۔ اور آج اس کے جسم پہ کوئی کپڑا نہ ہو کہتے ہیں بس یہ تو پہنچ گئی ہے سرکار، اس سے کوئی گالی بھی لے لو نا تو تمہاری خیر ہو جائے گی۔ لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے کتنی بڑی بات کہہ دی، وَلَا وَرَعْ لِسَيِّئِ الْخُلُقِ، گالی دینے والا کبھی متقی نہیں بن سکتا، تقوی اور گالی کا آپس میں تعلق ہی کوئی نہیں۔ صحابی کہتے ہیں مجھے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا، لَا تَسُبَّنَّ أَحَدًا، کسی کو گالی نہ دینا۔ جب سے میں نے یہ بات سنی ہے میری زندگی گزر گئی ہے، میں نے کبھی جانور کو بھی گالی نہیں دی۔ آج ہم سمجھتے ہیں کہ گالی دینے سے شاید جرات نظر آتی ہے، گالی دینے سے شاید لوگ کہیں گے واہ واہ کیا لیڈر ہے، یہ لیڈر ہی ہے، سرتاج رسول نے سکھایا کیا ہے، پاکیزہ زبانیں پاکیزہ جذبات والے لوگ اللہ کے ولی ہوتے ہیں، زبانیں پلید کرنے والوں کو کیسے ولایت ملے گی۔ کبھی یہ بھی سنا ہے کہ ابو بکر عمر عثمان و علی نے اپنی بہادری اور جرأت اور طاقت کا راز گالی میں رکھا تھا کہ اللہ کے سامنے گرنے میں رکھا تھا، اللہ عز و جلال کے سامنے گرنے والے تھے۔ یہ جاہلوں کا رویہ ہے، یہ چھوٹی سی بات کہی تھی صرف ابو ذر نے، آپ بھی سن لیجئے بات کیا تھی، یبن السودا، سیدنا بلال کو کہا تھا او کالی ماں کے بیٹے، کوئی گالی ہے؟ اگر غور کرنے والے غور کریں لکھنے والے، تو واقعی اگر ان کا رنگ کالا تھا تو والدہ کے بارے میں بات کہیں، لیکن اللہ کے رسول غصے میں آ گئے اس بات پہ، کیا فرمایا، اِنَّكَ امْرُؤٌ فِيكَ جَاهِلِيَّةٌ، ابو ذر تیرے اندر جاہلیت ابھی باقی ہے۔ ابو ذر رونے لگ گئے، اور پھر دنیا کی کسی کتاب میں ایسی معذرت آپ نے نہیں پڑھی ہوگی، ابو ذر کہتے ہیں بلال آج اس وقت تک تم نہیں جاؤ گے، زمین پہ لیٹ گئے جب تک اپنے قدم میرے رخسار پہ نہیں رکھو گے میں اس وقت تک تمہیں جانے نہیں دوں گا، مجھے معاف کر دو۔ یہ ابن السودا کہنے والے کی یہ حالت، اور اللہ کے رسول فرمائیں کہ جاہلیت ابھی باقی ہے، تو جو اتنی اتنی لمبی زبانیں نکال کے گالیاں دے وہ بھی ولی ہو سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، لو مزجت بماء البحر لمزجت،
आयशा तुमने बात ऐसी कर दी है, अगर समंदरों में ये बात डाल दी जाए तो सारे समंदर कड़वे हो जाएं। ये है तरबियत का उफक, ये है कमाले तरबियत। धुले हुए उजले हुए दिमागों के लोग, जिनकी जुबानें धुली होती हैं, जिनको अल्लाह ने कमाल ये दिया होता है, जो अबू जर को कमाल था, गाली देने वाले ने गाली दी, वो शायद कुछ कहने लगे, कहा गाली दी ना, आगे से जवाब तुम्हें 100 गालियां दूंगा। वो मुस्करा के कहते हैं तुम 100 भी गालियां दोगे ना तो मैं एक का भी जवाब नहीं दूंगा, क्या बचा पीछे। ये लोग हैं जो आज हमारे लिए नमूना है। अल्लाह ऐसी जुबान और ऐसे जज्बात हमें भी नसीब फरमाए। और ये सिर्फ फजाइल की बात नहीं है, एक राज भी सुन लीजिए, बता इसका अजर कितना है। इसको समझाने के लिए मैं एक दुनियावी मिसाल दूंगा। अगर आप किसी से पेमेंट लेना चाहते हैं तो जाहिर है वो साइन भी करता है, लेकिन साथ रकम लिखता है कि 4 लाख का चेक है, 20,000 का चेक। अगर कोई साइन करके आपको दे दे कि रकम खुद लिख लो, और आपको पता भी हो कि जो भी लिखेंगे ये डिसऑनर नहीं होगा, ये बाउंस नहीं होगा, मिल जाएगा, आप कितना को लिखेंगे? आखिर तो कोई रकम डालेंगे ना। लेकिन कुरान क्या कहता है, नून वल कलम वमा यस्तुरून मा انت بنعمة ربك بمجنون وإنك لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم। الله نے قسم بھی اٹھائی, الله نے قسم اٹھائی, اور ساتھ کیا کہا, ये कहते हैं ना कि आप दीवाने, मैं अपनी किबरियाई की कसम उठाता हूं, मैं फरिश्ते जो लिखते हैं वही की कसम उठाता हूं कि आपसे बड़ा कोई अखलाक वाला नहीं है, आप दीवाने नहीं हैं। और अगली बात क्या कही, इसको बर्दाश्त करने का अजर लिमिटेड नहीं है, अनलिमिटेड है। खाली चेक है, जो लिखना चाहो इंसान लिख सकता है, लेकिन इंसान की तो अकल वहां तक सफर ही नहीं कर सकती जहां अल्लाह ताला के इनामात शुरू होते हैं। इस नेकी को ना खत्म किया कर। मौलाना सनाउल्लाह रहिमहुल्लाह, जब किसी ने आके कहा ना ये फलां शख्स जो है ना उसने आपको बड़ी गालियां दी, कहते हैं मैं सोचता होता था कभी कोई बगैर तनख्वाह के भी कोई काम करता, अब मुझे समझ आई कि ये तो धोबी बगैर तनख्वाह के मुझे धोते रहते हैं। अच्छा ऐसे भी बंदे हैं बगैर तनख्वाह के जो नेकियां दे दे, और क्या चाहिए। लेकिन ये बात समझने वाली है, जिसको समझ आ जाए उसको कोई परेशानी नहीं है। और समझ आती किसको नहीं है, जो इस खूबसूरत रास्ते को पसंद नहीं करता। विलायत का रास्ता ऐसा है, ठीक है अगर आपका शौक गालियों का है, या आपकी तरबियत, आप इसको पूरी कर लो। तुम अपनी गलत रवश नहीं छोड़ना चाहते हैं तो हम अपनी अच्छी रवश क्यों छोड़े। तुम जोर लगा के देख लो, अगर गालियों में तुम्हें लज्जत मिलती है तो हमें बर्दाश्त में उससे ज्यादा लज्जत अल्लाह अता करेंगे। ये मुसलमानों के यहां वली है जिसको तकवा मिल जाए। मुशरिकों के यहां वली कौन है, अल्लाह ताला ने उसका भी तस्करा किया है। وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا
ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. اس آیت کا مفہوم سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت کی روشنی میں میں پیش کر دیتا ہوں جو صحیح بخاری کی روایت ہے 427. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ام المؤمنین ام حبیبہ اور ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما و ارضاہما جب یہ سفر کر کے حبشہ پہنچی تو وہاں انہوں نے کنیسہ دیکھا جس کو آج گرجا کہتے ہیں. کیا دیکھتی ہے؟ وہاں تصویریں بنی ہوئی ہیں. انہوں نے آ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات بتائی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اولئک اذا کان فیہم الرجل الصالح فمات بنوا علی قبره مسجدا. ان لوگوں کی حالت ایسے ہی ہے جب بھی کوئی نیک آدمی فوت ہو جاتا تو اس کی قبر پہ مسجد بنا لیتے. وصوروا فیہ تلک الصور اور اس طرح کی تصویریں بھی بنا لیتے ہیں. ساتھ کیا فرمایا فَأُولَئِكَ شِرَارُ الْخَلْقِ عِنْدَ اللَّهِ. ایسا کام کرنے والے، قبر پہ مسجد بنانے والے اور اس طرح کی تصویریں بنانے والے دنیا جہان کے بدترین لوگ ہیں. اور آج جو کسی قبر پہ بیٹھا ہوا ہو نا، کہتے ہیں بڑی پہنچی سرکار، بس جی بس اس کے پاس دو منٹ بیٹھ جاؤ، یہ گالی بھی دینا تو وہ لکھ لینا، وہ دیکھنا ہی الف بولا ہے کہ با، اس کے نمبر کیا نکلتے، اتنا ہی کچھ مل جانا ہے آپ کو. اگر یہ اتنا ہی ہوتا تو یہ خود بیچارہ وہاں بیٹھا ہوتا. کتنے لوگ جو ہیں، سچ کہا تھا سلف صالحین نے، جب شرک آتا ہے تو عقل انسان کی معاف ہو جاتی ہے، اس کو سمجھ ہی نہیں آتی میں کیا کہہ رہا ہوں. صحیح بخاری کی روایت بتا رہی دنیا کے سب سے بدترین لوگ یہ ہیں، اور دنیا والے اس کو کیا کہہ رہے ہوتے ہیں، بس جی یہ تو کمال والا ہے. کمال والا وہ ہے جس کے پاس تقویٰ ہے، شرک کرنے والا کمال والا نہیں ہو سکتا. ولی کی دوسری نشانی یہ ہے، جس طرح اس کے اندر ایمان اور تقویٰ ہوتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بات صحابہ کو سمجھائی، ان للہ اہلین قیل من ہم یا رسول اللہ. لوگو، اللہ کے کچھ خاص الخاص بندے بھی ہیں. اللہ کے رسول وہ کون سے ہیں؟ قال اہل القرآن ہم اہل اللہ وخاصتو. اہل قرآن جن کو کہتے ہیں، قرآن کو پڑھنے والے، سمجھنے والے، عمل کرنے والے، اس کے پیغام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے والے، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ والے بھی ہیں اور اللہ کے خاص الخاص لوگ ہیں. اس کے مقابلے میں دنیا والے کس کو ولی سمجھتے ہیں؟ اہل قرآن تو وہ ہیں جو ڈائریکٹ اللہ سے ہم کلام ہونے کا شرف لیتے ہیں. جب بھی انسان قرآن پڑھتا ہے تو وہ کس کے ساتھ بات کر رہا ہوتا ہے؟ وہ کس کی کلام کو اپنی زبان پہ لا رہا ہوتا ہے؟ اللہ کے ساتھ. یہ ولی شریعت نے بیان کیا، اور امام شافعی کہا کرتے تھے اذا لم يكن العلماء اولیاء فمن يكن. اگر علماء بھی اللہ کے ولی نہیں ہیں تو پھر کون ہے؟ اور علماء سے مراد کیا ہے؟ یا میں رک کے بیان کر دوں تاکہ دھول بھی ختم ہو جائے اور کلیرٹی بھی آ جائے. جب بھی علماء کی بات کرتے ہیں نا، ہمارے جیسے طالب علم یا کوئی علماء بات کرے، تو علماء سے مراد علماء ربانیین ہوتا ہے، عمل کرنے والے. نام کے مولوی اس سے مراد نہیں ہوتے. اور علماء کی تین قسمیں ہیں، ہمیشہ یاد رکھا کریں، عالم ملہ،
आलिम दौला, आलिम उम्मा। आलिम मिल्ला वो आलिम होता है जिसका मकसद सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल की बात पे अमल करना और अल्लाह और उसके रसूल की बात को दुनिया तक पहुंचाना होता है। वो किसी को पसंद आए या ना पसंद आए उसको कोई गर्ज नहीं होती। ये है आलिम रब्बानी, आलिम दौला हुकूमती आलिम। वो होता है जो सिर्फ वो बात करेगा जिसे हुकूमत खुश रहे, उसको इससे कोई गर्ज नहीं होती। दीन बदलता है, कुरान की आयत के खिलाफ मैं बोल गया हूँ, हदीस की मुखालिफत हो रही है, उसने बस वक्त के हुक्मरानों को खुश करना होता है। ये आलिम रब्बानी नहीं होता, ये आलिम सू होता है। और तीसरा होता है आलिम उम्मा, जिसका मकसद सिर्फ ये होता है कि लोग कैसे राजी हो सकते हैं। लोग लतीफ़ों से खुश होते हैं, ठीक है। लोग चुटकुलों से खुश होते हैं, ठीक है। लोग किस तरह लोगों की वाह वाह मुझे मिल सकती है, वो लोगों की पेशानी के सलवटों को देख के फतवे बदलता है। ये आलिम उम्मा होता है। इसका ताल्लुक उलमा से नहीं है, बस नाम रखने से। अगर एक शख्स मुल्क का दुश्मन हो और फौज की वर्दी पहन ले तो उसको हम फौजी कहेंगे, उसको फौजी नहीं कहेंगे। फौज उसको कहते हैं जो सरहदों पे पहरा देती है, अल्लाह उसकी हिफाजत फरमाए। तो हुलिया बना लेना, वो अंदाज अपना लेने से इंसान नहीं बनता, अमल करने से वो बनता है। इसे जब भी उलमा की बात होती है तो उलमा से मुराद ये लिया जाता है उलमा ए रब्बानीयीन, अल्लाह वाले जो अमल करने वाले उलमा हैं, जिनकी आगे मैं निशानी बयान करता हूं, जिनको देख के अल्लाह याद आ जाता है, वो उलमा मुराद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम का दीन वली की एक और निशानी भी बयान करता है। जिंदगी के तमाम तर मामलात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की इत्तिबा, आपकी इताअत, आपकी फरमा बरदारी, ये उस वली की निशानी होती है। एक शख्स अल्लाह के रसूल की इत्तिबा ही नहीं करता, दूर न जाइए, उसका चेहरा ही सलामत नहीं है, वली कैसा हो गया? जिसको अल्लाह के रसूल के तरीके के मुताबिक नमाज पढ़ना नहीं आती वो कैसे वली हो गया? जिसको ये पता नहीं है कि मोहम्मद मुस्तफा का क़याम कैसा था, रुकू कैसा था, सजदा कैसा था, कैसे वली हो सकता है? इत्तिबा, इताअत, ये विलायत की एक चौथी निशानी है। इसलिए उलमा लिखते हैं इन्न मिन शर्ति विलायतिल्लाह सुभानहु व तआला अय्युमिन अल इंसान बिल्लाह। वली की निशानी यह है कि उसका अल्लाह पर ईमान होता है, वह भी रसूली और उसके रसूल पर भी ईमान होता है, वह यत्तबी अर रसूल फिज़्ज़ाहिरी वल बातिन, ज़ाहिरी तौर पर भी उसकी टीप टाप अल्लाह के रसूल के फरमान के ताबे होती है और बातनी तौर पर भी वह अल्लाह के रसूल की इताअत करता है। ज़ाहिरी तौर पर क्या, मैं दो तीन इशारे कर देता हूँ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़े मुबारक क्या था कि आप बाल जो रखते, आपके बाल तीन तरह के थे, लिम्मा, जुम्मा और वफरा, कानों की लो के बराबर, कंधे के बराबर और इन दोनों के दरमियान। और आपके बालों की शेप कैसी होती थी? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा सईदा आयशा फरमाती हैं, जब मैं आपके बालों की कंघी करने लगती सदअत मिन याफूखा व अरसलु नासियतहु बैन ऐनैह, तो मैं कंघी आपके सर मुबारक में जब दाखिल करती सदअत मिन याफूखा, नाक की सीध से मैं दाखिल करती, आधे बाल दाएं तरफ कर देती, आधे बाल बाएं तरफ कर देती, मांग निकालती, आज मुझे पसंद ही नहीं। मैं कभी कहता हूं ये प्याला कट है, ये फ्रेंच कट है, कि अल्लाह के रसूल ने कोई कट नहीं रखी।
और बाज पता नहीं वो सीढ़ियाँ बनी होती हैं, हमें तो नाम भी नहीं आते और ना ही ज़रूरत है इस तरह के नाम याद करने की। नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिल क़ज़अ, क़ज़अ से मना फरमाया है। और शर्राह लिखते हैं यहूदियों का तरीका है, क़ज़अ क्या है, कहीं से बाल छोटे हैं कहीं से बड़े हैं। जिसको सर के बालों का भी पता नहीं है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा के बाल कैसे थे, उसको विलाय से क्या ताल्लुक। जिसको ये पता नहीं है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा लिबास कैसा पहना करते थे, वो क्या जाने के विलायत किसको कहते हैं। सहाबी कहते हैं रआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि सौबैन मुअस्फरैन, दो जर्द लंग के लिबास मुझ पे अल्लाह के रसूल ने देखे, फरमाया इनको उतार दो, फइन्नहा मिन लिबासिल कुफ्फार, ये काफरों के लिबास है, काफरों से मुशाबत नहीं करते। मैंने कहा अल्लाह के रसूल धो के रंग साफ कर दूं, फरमाया बल अहरिकहुमा, इनको जला दो। आज मुझे सुकून ही आता है जब मैं काफरों के मुशाबे को लिबास पहनूं, ये कैसा वली होगा। वलियों के कान बहरे नहीं होते कि वो बुराई सुन नहीं सकते, उनकी जुबानें गूंग नहीं होती कि वो गालियां दे नहीं सकते, वो बुरे बोल बोल नहीं सकते, उनकी आंखें अंधी नहीं होती कि वो बुराई को देख नहीं सकते। असल में ये इन सारी चीजों को अल्लाह के ताबे कर चुके होते हैं, इसलिए हाथ उनके हरकत करते ही खैर के लिए, आंखें उठती ही खैर के लिए हैं, जुबानें बोलती ही खैर की हैं। मसला ये है इस पे निगरानी अल्लाह ताला की होती है, इसलिए गलत तसव्वुरात की तरफ वो जाना पसंद नहीं करते। आपका क्या ख्याल है, गाड़ी में बैठे यूं एक बटन दबाने से आप मौसीकी नहीं सुन सकते? कि हाथ टूटे होते हैं जो इलम वाले हैं कि वह ऐसा कर नहीं सकते? नहीं, वो जानते हैं क़यामत को इस हाथ के बारे में भी पूछा जाएगा, इसका इस्तेमाल कैसे किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की इत्तिबा के बारे में सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, बहुत सारे लोग दावा तो करते हैं कि वो अल्लाह के वली हैं, तमन्ना भी करते हैं बल्कि लोग मुझे वली कह दें, और कुछ लोग तड़पते भी हैं हमें ना वली कोई कह के लिख भी दे। जिन वलियों को अल्लाह ने वली बनाया हो तो कहते हैं या अल्लाह ऐसी चीज से बचाना जिससे मेरा कहीं अमल न जाया हो जाए, या अल्लाह मेरा अमल न जाया हो जाए। साहिब करामत की बात आती है, मौजज़ा और करामत दो बातें लोग बार बार कहते हैं। मौजज़ा अंबिया के लिए होता है, या अल्लाह को मौजज़ा दिखा दे, अल्लाह तो दिखा सकता है, लेकिन मौजज़ा नबी की नबूवत को साबित करने के लिए होता है। करामत किसी के हाथ पे भी जाहिर हो सकती है, लेकिन उसूल याद रखिएगा, साहिब करामत को पता चल जाए अगर कि लोग मेरी करामत के बारे में जान चुके हैं, वो दौड़ जाता है, वो लोगों को फिर मिलता नहीं है। वो ये नहीं कहता मैं साहिब करामत हूँ मेरे पास आओ, इश्तिहार नहीं लगाता, वो ये नहीं करता। आप एक नहीं दसियों किस्से आप पढ़ के देखें, जिस जिसको अल्लाह जुलजलाल ने ये करामत दी है, कमाल दिया है, छुप के रहती है, पता ना चले किसी को। ये अल्लाह और उसके दरमियान एक राज होता है, वो जो बात करते हैं अल्लाह उनकी बात को मोड़ता नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की इत्तिबा ये चौथी निशानी है अल्लाह के वली की। और आम लोगों के नजदीक कौन वली होता है? जो अल्लाह के अलावा कहे कि लो मैं सब कुछ कर दूंगा, ये एक छल्ला पहन लो, सवाल ही पैदा नहीं होता तेरे पास कोई चीज आ जाए। लोग कहते हैं वाह क्या वली है, कोई धागा पहने फिरता है, कोई कड़ा पहने फिरता है। अल्लाह के रसूल ने देखा कि एक शख्स जो है हलकत है मिन सुफर, तांबे का एक कड़ा पहना हुआ है, और दूसरी रिवायत में आता है आपने धागा पहना देखा। पूछे ये क्या है, कहते हैं मैंने लवाहिना, दर्द बहुत होती है जोड़ की। फरमाया अल्लाह यजीदुक इल्ला वहना, जब तक पहने रखोगे ना ये दर्द नहीं जाएगी। बोलो मुत्ता अगर तुम मर गए ना इसी हालत में तो तुम इस्लाम की मौत नहीं मरोगे। और आज हमें समझ नहीं आती कितने लोग जो है वो इमाम जामन बांधे बांधे कब्र में चले गए हैं, फिर भी किसी को समझ नहीं आती।
मोमिन का तकवा तो अल्लाह पे होता है, कभी धागों ने भी बचाया? फिर तो धागे बांध के जो है वो जंग करनी चाहिए, तलवार असर ही नहीं करेगी। अल्लाह के फैसलों से बड़ा किसी का फैसला नहीं है। अल्लाह के वली की एक पांच अलामत भी है, वो तमाम तर मामलात में एतिमाद अल्लाह जुलजलाल पे करता है। अबू उमर अल मरवजी बयान करते हैं, मिन सिफातिल औलिया सलास, वलियों की सिफात में से तीन सिफात ये हैं, अर रुजू इलल्लाह फी कुल्ली शय। जिंदगी में जब भी कोई मसला पेश आए वो लौटते हैं तो अल्लाह की तरफ लौटते हैं। वल फक्र इलल्लाह फी कुल्ली शय, जिंदगी के हर मामले में फकीरी का इजहार करते हैं तो अल्लाह की तरफ ही करते हैं। वस्सिकतु बिल्लाह फी कुल्ली शय, उनका एतिमाद भी हर चीज में होता है तो सिर्फ एक अल्लाह पे होता है। ये विलायत की निशानी। और यहिया बिन मुआज रहिमहुल्लाह कहा करते थे, अल्लाह ने ये बंदे कैसे कमाल के पैदा किए। यहिया बिन मुआज जब ये आखिरी सांसों में थे तो एक शख्स पूछता है, कोई खास, कोई है खास? कहते हाँ है। कहते क्या खास है? कहते बैतन खालिया मुसहफन जईद अल-खत अक्रा फी। एक ही खास है, खाली घर को हो, कोई इंसान ना हो, मेरे सामने खूबसूरत कुरान खुला हुआ हो, मैं पढ़ता जा रहा हूँ और पढ़ते पढ़ते मुझे मौत आ जाए। खास देखिए कैसे कमाल के ये लोग थे, ये लोग थे अल्लाह के वले। यहिया बिन मुआज कहते हैं, सलासु खिसाल मिन सिफतिल औलिया अस्सिकतु बिल्लाह फी कुल्ली शय, एतिमाद जब अल्लाह ताला पे हो जाए तो ये वली बन जाता है। वल गनी बिही अन कुल्ली शय वल रुजू इलैहि मिन कुल्ली शय, हर चीज के मामले में वो अल्लाह से मशवरा करे, हाथ उठा ले अल्लाह की तरफ, और हर चीज में अल्लाह जुलजलाल के सामने ही अपने आप को फकीर बना के पेश करे, ये अल्लाह का वली होता है। अल्लाह ताला ये सिफात हर एक में पैदा फरमाए। वली की एक छठी निशानी भी होती है, लोग जब उसे देखते हैं तो उसकी नेकी, पारसाई, लिल्लाहियत, अदबो अदाब, तवाजो, खैरखाही की तड़प इस कदर होती है कि उसको देख के अल्लाह याद आ जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औलियाउल्लाह हुमुल्लज़ीन इज़ा रुउ ज़ुकिरल्लाह, अल्लाह के वली वो होते हैं जिनको देख के अल्लाह याद आ जाए। कैसी उनकी नेकी है, कैसी अल्लाह ने उनके अंदर हया रखी है, कैसी उनकी गुफ्तगू पाकीज़ा होती है, किस तरह उनके पास बैठने से दिल को, इंसान को सुरूर मिलता है, चैन आता है, को मशवरा दे तो किस कदर इंसान को राहत मिलती है, उससे को मसला शेयर कर ले यूं लगता है मसले हल ही हो गए। क्यों? उसका अल्लाह के साथ ताल्लुक है। उस अल्लाह के साथ ताल्लुक की वजह से उसकी कलाम में ऐसी रोशनी और नूर होती है, उसकी सोहबत में अल्लाह जलाल ने ऐसा सुरूर रखा होता है। इसलिए तो पुराने लोग इस बात को तलाश किया करते, कोई एक आदमी मिल जाए उसके पास कुछ वक्त गुजार लें। आज वो वक्त भी खत्म हो गया। आज कहते हैं वक्त जाया ही करना है, वो सारा कुछ तो साइंस करती है, सारा कुछ तो बंदे की सलाहियत करती है, उनको ये पता ही नहीं है कि इन सलाहियतों को भी बाबरकत अल्लाह ही बनाते हैं। अल्लाह के वली की निशानियों में से एक सातवीं निशानी भी है कि अल्लाह के वली जाहरी और बातनी कैफियत की हिफाजत करते हैं, वो लोगों को तकलीफ देना कभी पसंद नहीं करते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या खूब तरबियत दी थी। अबुल हसन बिन अता कहते हैं, अरबा मिन अलामातिल औलिया
वलियों की चार निशानियां हैं, यसून सिर्रहु फीमा बैनहु व बैन अल्लाह अज़्ज़ा व जल, जो अल्लाह और उसके दरमियान राज होते हैं वो उसकी हिफाजत किया करते हैं। फ़ज़ैल इब्न इयाद रहिमहुल्लाह एक दिन बैठ के दुआ करते हैं, या अल्लाह दो बातें मेरी कबूल फरमा ले, मैं दो तेरे फैसले कबूल कर लेता। पहली मेरी गुजारिश ये है, मेरे बेटे को मुझसे नेक बना दे, तेरा जो भी फैसला ज़िंदगी में आएगा ना मैं उसको खुशी से कबूल करूँ। दूसरी मेरी ख्वाहिश ये है, मुझे जन्नत की बिशारत दे दे, मैं तेरी कभी नाफरमानी नहीं करूँगा। हुआ ये कि दुआ करके फारिग हुए, जब सहरी के वक़्त उठे तहज्जुद के लिए तो बेटा पहला मसल्ले पर खड़ा था, कहते अल्लाह इतनी जल्दी कबूल कर ली। कुछ वक्त गुजरा, वही बेटा फौत हो गया, लोगों ने खबर दी, कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तेरा ही शुक्र है। उन्होंने बड़ा तजुब किया, इतना नेक बच्चा फौत हो गया है और इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह ही कहा है। कहा तुम्हें नहीं पता असल में मेरे रब के साथ कुछ वादे हैं, जब मेरे रब ने मेरा वादा पूरा कर लिया तो मैंने भी तो अपना वादा पूरा करना था ना, मैं तो दूसरे वादे के इंतज़ार में हूँ कि जन्नत की बिशारत मिलेगी, तो मैंने अल्लाह के हुक्म की कभी ना फरमानी नहीं करनी। वली वो जो होता है जो अल्लाह और उसके दरमियान जो राज होते हैं उसकी हिफाजत करता है। وَيَحْفَظُ جَوَارِحَهُ فِيمَا بَيْنَهُ وَبَيْنَ أَمْرِ اللَّهِ, وہ سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک اپنے ایک ایک انگ کی حفاظت کرتا ہے کہ کہیں اللہ کی نافرمانی میں نہ لگ جائے۔ غور کیجئے گا, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید کسی کو مارنے سے تکلیف ہوتی ہے۔ امام ابن عبد البر حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده, کامل مسلمان وہ ہوتا ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے لوگ محفوظ ہوں۔ ایک بندہ گالی بھی نہیں دیتا, ایک بندہ تانا بھی نہیں دیتا, ایک بندہ مارتا بھی نہیں ہے, کیسے تکلیف دے سکتا ہے پھر؟ ابن عبد البر کہتے ہیں رحمہ اللہ, کسی شریف آدمی کو دیکھ کے زبان نکال لینا اس کے سامنے یہ بھی بہت بڑی تکلیف ہے۔ کسی نیک آدمی سے بات نہ کرنا, چپ رہنا, یہ بھی تکلیف ہے۔ ہر اس زاویے سے بچو اس سے کسی کو تکلیف پہنچے۔ اللہ عزوجل جلال ہمیں توفیق سے نواز۔ وَيَحْتَمِلُ الْأَذَى, ولی اس کو کہتے ہیں جو لوگوں کی تکلیفیں برداشت کرتا ہے, لوگوں کو تکلیف دیتا نہیں ہے, اگر کوئی تکلیف دیتا بھی ہے وہ ذاتیات کے معاملے میں برداشت کرتا ہے۔ ہاں اگر دین کا معاملہ ہو تو وہ تو اللہ کے رسول میں نہیں چھوڑتے تھے۔ من تقم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لنفسه الا ان تنتهك حرمات الله, اللہ کے رسول نے زندگی بھر اپنا ذاتی انتقام نہیں لیا, لیکن اللہ کی حدوں کو جب پامال کیا جاتا پھر اللہ کے رسول چھوڑتے نہیں تھے۔ یہ ابن خطل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیجو بیان کیا کرتا تھا, یہ بیت اللہ میں آ گیا, بیت اللہ کا غلاف اس نے پکڑ لیا, آپ نے فرمایا اس کو یہاں بھی اڑا دو اور وہاں بھی اس کو قتل کر دیا گیا, ذاتی انتقام نہیں لیا۔ اللہ نے جو حدیں رکھ دی ہیں اس کو پامال کرنے والے کو پھر اللہ کے رسول کبھی چھوڑتے نہیں تھے۔ اللہ کے ولی کی ایک آٹھویں علامت بھی ہے, خواہش نفس کو کبھی ترجیح نہیں دیتے, رضائے الہی کو ترجیح دیا کرتے اور اپنی خواہشوں کو توڑا کرتے۔ اس لیے عبید اللہ بن شمیت کہتے ہیں, میں نے اپنے باپ سے سنا تھا, الا ان اولیاء اللہ الذین آثروا رضا اللہ سبحانہ وتعالی علی ہوا انفسہم, ولی بندہ اس وقت ہی بنتا ہے جب اللہ کی رضا کو اپنی خواہش پر مقدم کرتا ہے۔ جب تک وہ خواہشوں پہ کنٹرول نہیں کرتا, اللہ کی رضا کو مقدم نہیں کرتا, وہ ولی نہیں بن سکتا۔
नौवीं अलामत भी है अल्लाह के वली की, इंसान वली बनना चाहे तो इसको इख्तियार कर सकता है, वो अपने अंदर तवाज़ो पैदा करता है। तकब्बुर, घमंड, गुरूर, फ़खर, अकड़, ये वलियों की अलामत नहीं। वो मिटे हुए लोग होते हैं तवाज़ो इख्तियार करने वाले, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम उठाई है। कसम क्या उठाई है? सलासुन उक्सिमु अलैहिन, लोगों में तीन चीजों पे कसम उठाता हूं। नक़स सदक़तुन मिन माल, अल्लाह के रसूल ने कसम उठाई है कि जो सदका करता है उसका माल कम नहीं होता, बढ़ता है। वला अफ़ा रजुलुन अन मज़लमतिन ज़ुलिमहा इल्ला ज़ादहुल्लाहु इज़्ज़ा, जो किसी की ज्यादती को माफ़ कर देता है, मैं कसम उठाता हूँ अल्लाह उसे इज्जतों से नवाजते हैं। वला फतह रजुल अला नफ्सिही बाब मसअला इल्ला फतह अल्लाह अलैहि बाब फ़क्र, जो लोगों के सामने कशकोले गदाई लेके फिरता है, उसे ज़रूरत नहीं है, मैं कसम उठाता हूँ अल्लाह उस पर फ़कीरी के दरवाजे खोल देते हैं। अल्लाह के रसूल का फरमान। और हदीस के अल्फाज हैं, इज़ा मशत उम्मती मुतैता सुल्लत शिरारुहा अला खियारिहा, जब उम्मत के लोग बाजू खोल खोल के अकड़ के चलेंगे तो ये वो दौर होगा जिस दौर में नेक लोगों पे बुरे लोग मुसल्लत कर दिए जाएंगे। बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना मिन रजुलिन इल्ला व हिकमतुहु बियदि मलक, हर शख्स की हिकमत और दनाई अल्लाह ने एक फरिश्ते के हाथ में रखी है। फैज़ा तवाज़ा, अगर वो तवाज़ो इख्तियार करता है तो हुक्म होता है, क़ील लिल मलक इरफा हिकमतहु अव हकमतहु, इसकी हिकमत और दनाई को बुलंद कर दो क्योंकि इसके अंदर तवाज़ो आ गई है। फ़ैज़ा तकब्बर, जब वो तकब्बुर करता है, क़ील लिल मलक वा हिकमतहु, तो अल्लाह की तरफ से हुक्म होता है कि इसकी हिकमत को गिरा दो। वो फिर करता बात बड़ी अपने समझ के मुताबिक ही है, लोग आगे से मजाक, लोग कहते हैं कि देखो ये बातें कैसे कर रहा है। तवाज़ो ये वली की निशानी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक फरमाया, तकब्बुर करने वाले कयामत के दिन चौंटियों की तरह होंगे और पूरी कायनात के पांव तले इन्हें रौंद दिया जाएगा। ला यदखुलुल जन्नत मन कान फी कल्बिहि मिथ्क़ालु ज़र्रतिन मिन किबर, राई के दाने के बराबर भी जिसके दिल में तकब्बुर हुआ वो जन्नत नहीं जाएगा। अल्लाह के रसूल से सहाबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल हर बंदा चाहता है जूती अच्छी पहने, लिबास अच्छा पहने, इसका मतलब है कि ये तो बड़ा मसला बन गया। आपने फरमाया, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह जमील है और जमाल को पसंद करते हैं। अच्छा लिबास पहनना तकब्बुर नहीं है, अच्छी जूती पहनना तकब्बुर नहीं है। अल-किबरु बतरुल हक़ व गमतुन नास, तकब्बुर ये है कि लोगों को अपने से हकीर जानना और हक बात आ जाए कुरान और हदीस की उसको ठुकरा देना, ये तकब्बुर है। दयानतदारी से बताइए, आज कितने खानदान हैं जो दूसरे खानदानों को हकीर समझते हैं, समझते हैं कि नहीं समझते, बल्कि कहेंगे ओ ये कौन सा खानदान है, सोचने की बात है जिसको कह रहे हो, शायद वो तेरे पूरे खानदान से नेक हो। अल्लाह खानदानों को तो नहीं देखते, अल्लाह ने तो तकवा देखना है। आओ एक वली का किस्सा भी सुना दूं, खानदान की बात आई है। मोहम्मद बिन मुनकदर कहते हैं, मदीने वालों को बारिश की जरूरत थी, कहत साली थी, बारिश ना आई, सबने निकल के दुआ की। कुरैशी रहते थे ना, अशराफी रहते थे ना, बड़े बड़े खानदान थे ना, बारिश नहीं हुई। वो जूतियां बनाने वाला अपने थैले में जूतियां लेके बैठा हुआ है,
जब उसने देखा कि बारिश नहीं आई, उसने वो थैला वहां रखा। आजकल हम उसको क्या कहते हैं, जूतियां बनाने वाले को क्या कहते हैं, स्कोर समझते हुए हकीर जानते हैं। न जाने वो हम सबसे नेक हो, ये अल्लाह जानता है ना। उसने थैला एक साइड पे रखा, फतवब्बा, उसने वजू किया, फकाम फसल्ला रकअतैन, खड़ा होके दो रकअतें पड़ी, हाथ उनके भी उठे थे, इसने भी कमजोर से हाथ उठा लिए, कहते रब्बा इन्नी उक्सिमु अलैक, अल्लाह मैं कसम डालता हूँ तुझ पे, मुसलमानों को बारिश की ज़रूरत है, इन्हें बारिश दे दे। मोहम्मद बिन मुनकदर कहते हैं कि उसके हाथ बाद में नीचे आए, बारिश पहले आ चुकी थी। कहाँ गया खानदान, ये जी राजपूत है, ये जी मुगल है, ये जी सैयदजादा है, ये फलाँ है फलाँ है। इन अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, अल्लाह के यहाँ इज्जत वाला है तो मुत्तकी है, खानदानों की तो अल्लाह के यहाँ कोई वैल्यू नहीं है। हाँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान तो वो खानदान है जिस जैसे अल्लाह ने कोई खानदान बनाया ही नहीं। आज लोग सवाल करते हैं जी, सैयद गैर सैयद में शादी कर सकता है कि नहीं। अब्दुर्रहमान बिन औफ आलमी मंडी में सफ़े अव्वल के ताजरों कहते हैं, आज मुझे फ़ख्र है कि मैं अपनी बहन का निकाह सैयदना बिलाल से कर रहा हूँ। किसके साथ? गुलाम के साथ। कहाँ गया? ये बातें बनाई भी हैं, और ये भी जुल्म की वो राह है जिसके नतीजे में आज हजारों ने लाखों बेटियां, अल्लाह उनकी हिफाजत फरमाए, बैठी हुई हैं। बस जी खानदान कोई हमारा मिले तो फिर ही करेंगे ना, क्या बाकी इंसान नहीं? मुसलमान हो के भी जाहिलियत की बातें और बच्चों और बच्चियों पे जुल्म, 40-40 साल हो जाए और वालिदैन को बिल्कुल अल्लाह हज़ुल जलाल का खौफ ना आए और उनको अपनी ख्वाहिशों की भेंट चढ़ा दे, शायद के किसी को ये बात समझ आए। सऊदीया के एक शेख बयान कर रहे थे किस्सा, जब एक बेटी की शादी मुद्दत मदीद तक वालदैन ने ना की, बीमार हो गई, आखिरी लम्हात में चली गई, बाप को बुला के कहती है मैं एक वसीयत करना चाहती हूँ, तुम आमीन कहो मैं बाद में कहूँगी। बाप बाप ही होता है, उसने कहा बताओ, जो तुम कहोगी मैं आमीन कहता हूँ। तो पता उसने क्या दुआ की, हरमक अल्लाह मिनल जन्नत कमा हरमतनी मिनल ज़िवाज, जिस तरह तूने आज तक मुझे शादी से महरूम रखा है, अल्लाह तुझे जन्नत से महरूम करे। क्या ये माशरे के अंदर जुल्म नहीं हो रहा? इस बुनियाद पे, जिस बुनियाद को अल्लाह के रसूल ने पांव तले रौंद दिया था, इन्ना उमूरुल जाहिलिया मौदूअन तहत कदमी, जाहिलियत की सारी बातें मैं आज अपने पांव तले रौंदता हूं। ये तो जाहिलियत की बातें थी, खानदान पे फख्र करना, किसी के खानदान पे ताना करना, जाहिलियत की बातें। वो खानदान मुझसे अच्छा हो सकता है, बल्कि सहाबा को सिखाया ये गया है। साद रदियल्लाहु ताला अन्हु जब वो शहीद हो गए, फौत हो गए, उनकी बेटी आई, छोटी बेटी, और अब्दुर्रहमान बिन औफ जो अशरा मुबशरा में से हैं, वो खाना खा रहे थे तो बेटी को देख के रोने लग गए। कहते हैं ये उस इंसान की बेटी है जो मुझसे अच्छा था। हमें से हर बंदा कहता है मैं अच्छा हूं, और उनकी तरबियत क्या थी, ये उसकी बेटी है जो मुझसे अच्छा था। अल्लाह ये कैफियत ईमान की हर एक को नसीब फरमा दे। तवाज़ो इख्तियार कीजिए, तकब्बुर ना कीजिए, फख्र और घमंड ना कीजिए, ना अपनी ताकत पे घमंड कीजिए। तुम आदियों समूदियों से ताकतवर नहीं हो, जो हाथों से ही पहाड़ों को किस तरह जो है वो तराश के घर बना लिया करते। अपने कद पे फख्र न कीजिए। कुरान की बात देखिए, कन्नम आजाजु नखलिन खाविया, उनके कद इतने बड़े थे जब लाशें पड़ी थी जैसे खजूर के
तने पड़े। अपनी बादशाही पे फख्र न कीजिए। फिरौन से बड़ा कौन था, अल्लाह ने इबरत बना दी है। पैसे पे फख्र और घमंड न कीजिए। तुम कारून से ज्यादा खजाने जमा नहीं कर सकते और ना ही अपनी खूबसूरती पे नाज कीजिए। बड़े बड़े खूबसूरत आए, अल्लाह ने उनको किस तरह जो है वो नेस्त नबूद कर दिया। पता है अबू लहब को अबू लहब क्यों कहते थे? उसके चेहरे का वो सुर्खी मायल जो है, किस तरह उसका चेहरा था जिसलिए उसको अबू लहब कहा गया। लेकिन कहां गया है? जहन्नम का ईंधन बन गया। किसी चीज पर भी घमंड न कीजिए। मैं आपसे यह भी कहूंगा, अपनी नेकी पर भी घमंड न कीजिए। शायद नेकी के साथ घमंड करने से नेकी भी जाया हो जाए। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया, लौ लम तकूनू तुज़निबून, अगर तुम कोई भी गुनाह ना करो तो इतना ही गुनाह काफी है कि तुम ये समझो कि मेरे जैसा कोई है ही नहीं। भी बहुत बड़ा गुनाह है। वली, उसकी निशानियों में से एक निशानी यह है जो आखिरी और दसवीं निशानी है, वल्ला रब्बुल इज्जत की रजा की खातिर आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और एक दूसरे के काम आते हैं, वो एक दूसरे पे खर्च करने की तड़प रखते हैं। उनकी हर वक्त तमन्ना ये होती है किसी को फ़ायदा हो जाए, मेरी राय से फ़ायदा हो जाए, मेरे मशवरे से किसी को फ़ायदा हो जाए। मैं कहीं माल खर्च कर सकता हूँ तो बुखल ना करो, मैं किसी को वक्त दे सकता हूँ बुखल ना करो, किस तरीके से मैं किसी के काम आ सकता हूँ। ये जज्बात आम बंदे में नहीं होते। ये उन लोगों को अल्लाह जज्बात अता करते हैं जो अल्लाह के वली होते हैं। हदीस के अल्फाज सुनिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सही तरगीब की रिवायत है 3026। क़यामत का दिन होगा, इन्न मिन इबादिल्लाहि लअनासन मा हुम बिअंबिया वला शुहदा, अल्लाह के कुछ ऐसे बंदे भी हैं, क़यामत का दिन होगा, ना वो अंबिया होंगे ना वो शुहदा होंगे, लेकिन यग़बितु बिहिमुल अंबिया वश्शुहदा यौमल क़ियामा, उनका मकाम व मर्तबा देख के अंबिया भी रश करेंगे, शुहदा भी रश करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से सवाल किया गया, फ़खब्बिरना मन हम, अल्लाह के रसूल ये तो बता दीजिए वो अंबिया भी नहीं होंगे शुहदा भी नहीं होंगे, और शुहदा और अंबिया उनको देख के रश करेंगे, हैं कौन वो? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, قوم تحابوا بروح الله على غير أرحام بينهم ولا أموال يتعاطونها, वो ऐसे लोग हैं ना उनका कोई खूनी रिश्ता है ना कोई कारोबारी ताल्लुक है, लेकिन वो मोहब्बत करते हैं नेक लोगों से तो सिर्फ इसलिए कि अल्लाह राजी हो जाए, रब की रजा के लिए मोहब्बत करते हैं। एक ही नजरिया है, अल्लाह को राजी करना। फिर नतीजा क्या निकलता है? इन वुजूहहुम लनूर, क़यामत को जब ये आएंगे तो इनके चेहरे नूर के होंगे। व इन्नहुम लअला नूर, और ये बिठाए भी जाएंगे तो नूर के मिंबरों पे बिठाए जाएंगे। वला यखाफूना इदा खाफ अन्नास, जब लोग खौफ महसूस कर रहे होंगे तो इनके ऊपर कोई खौफ नहीं होगा। वला यहज़नून इदा हज़न अन्नास, जब लोग गमगीन होंगे तो इन पे कोई गम नहीं आएगा। फिर अल्लाह जलाल ने अपने पैगंबर को तौफीक दी, अल्लाह के रसूल ने ये बात कहने के बाद ये आयत पढ़ी, अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ये अल्लाह के वली हैं जिनके ऊपर कोई खौफ नहीं होगा। रब की रजा के लिए मोहब्बत किया करें, रब की रजा के लिए किसी के पास कभी जरूर बैठा करें, रब की रजा के लिए कभी मिलने जाया करें, रब की रजा के लिए नसीहत किया करें,
रब की रजा के लिए खर्च किया करें। क़यामत का दिन होगा, अल्लाह की तरफ से एक ऐलान होगा, वजबत मोहब्बती, आज मेरी मोहब्बत वाजिब है, लिल मुतहब्बीन फिया, जो मेरी वजह से किसी से मोहब्बत करता था, वल मुतजालिसीन फिया, जो मेरी रजा के लिए किसी के साथ बैठता था, वल मुतजाविरीन फिया, जो सिर्फ मेरी रजा के लिए किसी की जियारत करने जाता था, वल मुतनासिहीन फिया, जो मेरी रजा के लिए एक दूसरे को नसीहत किया करते, वल मुतबाज़िरीन फिया, जो मेरी रजा के लिए एक दूसरे पे खर्च किया करते। अल्लाह जलाल ये सलाहियत हम सबको नसीब फरमाए। वलियों के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तालीमात दी हैं कि वलियों से कभी दुश्मनी ना लगाएं। कुछ लोग कहते हैं कि फलां तो वली को मानता नहीं, आइए हम अपना मनहज बताएं कि हम वलियों के बारे में अकीदा और मनहज क्या रखते हैं। हमें अल्लाह के रसूल ने यह सिखाया है जो सहाबा ने बयान किया है, मन आदली वलियन फकद अज़न्तुहु बिल हर्ब। अल्लाह जलाल फरमाते हैं जो मेरे वली से कोई दुश्मनी रखता है वो मेरे साथ जंग करने के लिए तैयार हो जाए। जो अल्लाह के वली के साथ दुश्मनी रखता है वो अल्लाह के साथ जंग करने के लिए तैयार हो जाए। सहाबी रिवायत करते हैं, मैं एक मिसाल पेश कर दूं। सईदुना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनकी हदीस है कि अगर आप कोई बकरी ख़रीदते हैं, दूध धोया है, पसंद आ गई है तो रख लो, पसंद नहीं आई तो अब बकरी वापस जब करो ना तो एक सा खजूरों का भी उसे दे दो। एक शख्स न जाने कैसी दुश्मनी होगी उसके दिल में, कहता देखो नाउज़ बिल्ला कैसी बातें कर रहे हैं अबू हुरैरा, इनको समझ ही कौन थी क्या कहना है, बस इतनी बात ही की है, छत से एक सांप निकला और गर्दन पे आके गिरा और वहां ही उसने डंग लगाया, वहां ही ढेर हो गया। अल्लाह जलाल ने सबसे बड़े वली बनाया है तो अपने पैगंबर के सहाबा को बनाया। सईदना अली रदी अल्लाह तु, अली मुर्तदा रदी अल्लाह तु, एक शख्स जब उसने आके सहाबी को बताया कि एक शख्स ने अली रदी अल्लाह तु को इस तरह के अल्फाज से याद किया है, वो आके कहते हैं किसको कह रहे हो, तुम्हें पता नहीं अली मुर्तदा ने कितनी उम्र थी सबसे पहले इस्लाम कबूल किया, अल्लाह के रसूल के साथ नमाजें पढ़ी, ये अल्लाह के रसूल के दामाद हैं। अभी इतनी ही बातें कह रहे थे जब उसने कोई गलत बात की, वहां ही अपनी सवारी से गिरा और गर्दन टूट गई, वहां ही ढेर हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से बढ़ के कौन अल्लाह का वली हो सकता है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया था कि अल्लाह जलाल फरमाते हैं जिसने मेरे वलियों से दुश्मनी की मेरे साथ जंग के लिए तैयार हो जाए। अल्लाह जलाल से दुआ है जो दुनिया में अल्लाह के नेक बंदे वली हैं अल्लाह उनकी हिफाजत फरमाए, और ऐसे नेक लोगों की दुआएं लेने और उनसे कस्बे फैज़ करने की हमें भी तौफीक अता फरमाए, और क़यामत के दिन भी अल्लाह जलाल अपने वलियों के साथ उठाए। ये रोशन चेहरे जितने तशरीफ़ फरमा हैं, मालिकुल मुल्क इनको भी तो वली बना दे, और अल्लाह के यहाँ कोई मुश्किल नहीं, अल्लाह इनकी औलादों को भी विलायत नसीब फरमा, इनसे भी ऐसे नेकी के काम ले जो दुनिया के लिए मिसाली बन जाए। इनमें से कोई बीमार है तो अल्लाह उसकी बीमारी को शिफा में बदल दे, जो किसी मुसीबत में अल्लाह उनकी मुसीबत को खुशियाँ बना दे। इलाहुल आलमीन औलादों वाले हैं इनकी औलादों को नेक बना, दस्तो बाजू बना, आंखों की ठंडक बना और सदके जारिया बना। बे औलाद हैं तो इनकी झोलियों को बारौनक बना दे।
मौलाए करीम जिस तरह तेरे घर में जमा है इनको जन्नतुल फिरदौस में भी जमा फरमा और अपने महबूब के रिफाकत नसीब फरमा और अपने दीदार का मुस्तहिक बना। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।